एक बाजार लगा मोहब्बत का, सौदेबाजी जोरों से हुई। किसी को मिला खरीदार अच्छा, अपनी यारी चोरों से हुई। हमको हमी से चुराया उसने, अपना करीबी खास बताया उसने। लकीरें इन हाथों से फिसल गई, वक्त बदला तो वो भी बदल गई। जिस दिन अलग हुए तो मर जाऊंगी कहा करती थी। मोहब्बत ही नहीं हमारा गुस्सा भी सहा करती थी। परछाई बनकर साथ रहती थी वो, दूर जाने पर आंखों से बहती थी वो। कोई माने या ना माने शादी तो आप ही से होगी यार, कितना झूठ कहती थी वो।